खांसी या कॉफ हमारी बॉडी का नेचुरल रिस्पॉन्स है अगेंस्ट फॉरेन बॉडी, जैसे कि डस्ट पार्टिकल्स, पोलन्स, म्यूकस या फिर माइक्रोब्स जैसे कि वायरसेस और बैक्टीरिया। बच्चों में खांसी का कॉमनेस्ट रीज़न वायरल इन्फेक्शंस है। ये विंटर सीजन में ज़्यादा होता है, जैसे कि RSV वायरस, फ्लू इन्फेक्शंस। बच्चों को सोते टाइम में ज़्यादा खांसी होती है। इसके अलावा एलर्जी एक और कॉमन रीज़न है बच्चों में खांसी का। एलर्जेंस जैसे कि पोलन्स, डस्ट पार्टिकल्स, एयर पोल्यूटेंट्स कॉमन रीज़न है। इसमें बच्चों को खांसी के साथ साथ बहुत छींके आना, आंखों से पानी आना, आंखें लाल होना भी होता है। देन खांसी कुड बी बिकॉज ऑफ एज़मा। एज़मा की खांसी में बच्चों को ज़्यादा हंसते हुए, भागते हुए या कोई भी एक्सेसिव एक्टिविटी के टाइम में खांसी बढ़ जाती है। इसमें बच्चे रात को बहुत ज़्यादा खांसते हैं। कुछ रेयर कॉजेज जैसे कि निमोनिया, बैक्टीरियल इन्फेक्शंस एंड ब्रोंकियोलाइटिस हो सकते हैं। खांसी ठीक करने में कॉफ सिरप्स का रोल बिल्कुल मिनिमल है। 2 साल से छोटे बच्चों में कॉफ सिरप्स बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है। 2 से 6 साल के बच्चों में भी कॉफ सिरप्स सिर्फ डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे दिए जाने चाहिए। ओवर द काउंटर कॉफ सिरप्स नुकसान ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि उनके अंदर मोस्टली नेजल डीकंजेस्टेंट्स, पैरास्टामोल और कॉफ सप्रेसर्स होते हैं, जो कि कॉफ को दबाते हैं और उस वजह से म्यूकस थिक होके कई बार निमोनिया या सीरियस बैक्टीरियल इन्फेक्शंस भी कर सकता है। जितना हो सके उतना पानी पिलाएं, जिससे कि बॉडी की म्यूकस थिन्ड आउट होके खांसी कम करेगी। इसके अलावा छाती तक ऊंचा सुलाना या फिर प्रॉप्ड अप पोजिशनिंग बहुत अच्छा तरीका है नाइट टाइम कॉफ को कम करने का। नेज़ल सैलिन ड्रॉप्स ये इजीली अवेलेबल हैं। ये अगर नाक में डाली जाएं तो पोस्ट नेज़ल ड्रिप या थ्रोट की इरिटेशन की वजह से जो खांसी होती है उसमें बहुत रिलीफ हो सकता है। इसके अलावा स्टीम और ह्यूमिडिफायर का यूज़ बहुत बेनिफिशियल होता है। याद रखें, बच्चे की सेफ्टी बहुत ज़रूरी है, तो गर्म पानी की स्टीम अवॉइड करें। इसके अलावा घर में एलर्जेंस जैसे कि अगरबत्ती, परफ्यूम्स, रूम फ्रेशनर का यूज़ जितना हो सके कम करें। अगर आपका बच्चा खांसी के साथ तेज़ सांस ले रहा है या बोलते हुए कुछ अलग सी आवाज़ आ रही है या बार्किंग डॉग कॉफ या वूपिंग कॉफ है या बच्चे का एपेटाइट बहुत कम हो गया है और हाई ग्रेड फीवर 3 दिन से ज़्यादा है, तो अपने पीडियाट्रिशियन को इमीडिएटली कंसल्ट करें। 1 साल से बड़े बच्चों में खांसी के लिए ये कुछ होम रेमेडीज ट्राई की जा सकती हैं। गर्म पानी में शहद, नींबू, अदरक, हल्दी या सौंफ, ये अगर बच्चों को स्मॉल अमाउंट में देते हैं तो उनका म्यूकस थिन्ड आउट होता है और कॉफ में कुछ हेल्प मिल सकती है।